अगर आपको इन परेशानियों का सामना हो, नज़ला, नाक का बहना या गले की सोजिश, जुकाम, नाक का बंद होना, छींके आना और सर में भारीपन, खांसी की शिद्दत, शदीद या बार बार उठने वाली खांसी, बलगम का जमाव, सीने में बलगम का फंस जाना, ये दवा बलगम को खारिज करने में मदद देती है। दीगर मुतालिका अलामात, आम तौर पर इस तरह की यूनानी अद्वियात जैसे लूक उन मसाइल के लिए भी मुफीद होती हैं। गले की खराश या सोजिश, आवाज़ का बैठ जाना, सीने की जकड़न, लूक सपस्तान, नज़ला, जुकाम और खांसी में मुफीद है। खांसी की शिद्दत कम करता है और बलगम खारिज करता है। अलामात, नज़ला, जुकाम और खांसी की शिद्दत। उमूमी मिक़दार खुराक, आधे चमचे से 1 चमचे तक ये लूक सुबह नहार मुंह और रात सोते वक्त चाय के 1 कप के मसावी मक़दार गाउज़बा में जोश देकर पीना चाहिए या दिन में 3 बार इस लूक को ऐसे ही चाट लेना चाहिए। हिदायत: 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़ायद दर्जा हरारत पर ना रखें। नमी, तपिश और रोशनी से महफूज रखें।